एक लड़के ने रास्ते में एक घायल चिड़िया देखी। वह उसे अपनी हथेली में उठाकर घर ले आया। उसने उसे नरम कपड़े पर आराम करने दिया। कुछ दिनों की देखभाल के बाद चिड़िया धीरे धीरे ठीक हुई। एक सुबह उसने पंख फैलाए और आसमान की ओर उड़ चली। लड़के के चेहरे पर खुशी और संतोष था। इस घटना ने उसे सिखाया कि छोटी सी दया भी जीवन में सच्ची खुशी और संतोष ला सकती है।